अगर आप रेलवे स्टेशन पर गए होंगे तो आपने कभी न कभी तो इस अनाउंसमेंट को जरूर सुना होगा। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये किसकी आवाज है और देश के सभी रेलवे स्टेशन पर इस आवाज का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? दरअसल रेलवे स्टेशन पर सुनाई देने वाली ये आवाज सरला चौधरी की है, जो साल 1982 में रेलवे में दैनिक मजदूर के तौर पर शामिल हुई थी और इनकी आवाज ने लोगों पर ऐसा जादू किया कि लोग इनकी आवाज ध्यान से सुनने लगे। और उसके बाद 1986 आते आते देश के सभी रेलवे स्टेशनों पर सरला चौधरी की प्री रिकॉर्डेड आवाज का इस्तेमाल किया जाने लगा।